हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने सैमसंग गैलेक्सी F15 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में अगर कॉल करते समय अगर आवाज़ आपके मोबाइल फ़ोन से नहीं जा रही है तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपके मोबाइल फ़ोन पे बात करते समय अगर सामने वाले पर्सन को आपके फ़ोन से आवाज़ नहीं जा रही है, तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना ये है, सबसे पहले मोबाइल फ़ोन को आपको ना एक बार रीस्टार्ट कर लेना है। अगला काम ये करना है, आपके फ़ोन का ये जो फाइल का ऐप होता है, इस फाइल के ऐप को ओपन करना है। इसमें आपको नीचे की साइड ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है। अगले पेज में सबसे ऊपर आपको ये सिस्टम ऐप का ये ऑप्शन टैप करना है। इस वाले पेज में आप नीचे आएँगे तो आपको ये ऑप्शन मिलता है एंड्रॉइड सिस्टम, ठीक है? ये वाला मैं आपको दिखा देता हूँ, एंड्रॉइड सिस्टम ये वाला ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे स्टोरेज का ये ऑप्शन टैप करना है। अब यहाँ पे क्लियर कैच का ये ऑप्शन टैप करना है। तो आपका कैच के सामने डेटा 0 हो जाता है। अब देखिए, अगला काम ये करना है कि आपके मोबाइल फ़ोन का जो माइक होता है ना, छोटा-सा माइक्रोफ़ोन, उसे माइक्रोफ़ोन को हल्के हाथों से साफ कर लेना है। होता क्या है, इसमें थोड़ी बहुत धूल-मट्टी जमा हो जाती है, जिसके कारण आवाज़ नहीं जाती है। तो ध्यान रखिएगा, माइक्रोफ़ोन को हल्के हाथों से साफ करना है, ज़्यादा ताकत या दबाव नहीं लगानी है, ठीक है? अब देखिए, अगला काम आपको ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस अगर काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज़ नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए, सबसे ऊपर आपको ये सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड ना ऑप्शन शो होता है ये वाला, फैक्ट्री डेटा रीसेट, इसे टैप करना है। आपका फ़ोन डायरेक्टली आपको सेटिंग में लाएगा। फैक्ट्री डेटा रीसेट पे टैप करेंगे तो अगले पेज में सबसे नीचे रीसेट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फ़ोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फ़ोन को रीसेट करने से पहले 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आप अपने फ़ोन के ना डेटा का बैकअप ले लीजिए अपने फ़ोन में, और दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये 2 काम आपको पहले करना है, उसके बाद फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है ना? तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है, तो आपको करना क्या है? देखिए, आपके मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर है ना, वहाँ पर आपको चले जाना है, अपना फ़ोन वहाँ पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी, जिसके कारण कॉल करते समय आवाज़ नहीं जाती है, ठीक है ना? तो मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन आपको बताए ना, वो मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के ज़रिए बताए हैं, ठीक है ना?